नमस्कार साथियों, आप सभी को राम राम। नर्सिंग कंसेप्ट चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। जैसा कि आपको पता है, हम इस नर्सिंग कंसेप्ट चैनल पर नर्सिंग से रिलेटेड टॉपिक्स पढ़ते हैं। आज का हमारा टॉपिक रहेगा हार्ट साउंड। किसको कहते हैं हार्ट साउंड? आज का हमारा टॉपिक रहेगा हार्ट साउंड। जब डॉक्टर या नर्सिंग ऑफिसर किसी पेशेंट के या किसी भी क्लाइंट के या किसी हेल्दी पर्सन के भी स्टेथोस्कोप लगाकर चेक करते हैं, तब उनको जो साउंड सुनाई देती है उस साउंड को क्या कहते हैं? हार्ट साउंड कहते हैं। जनरली दो हार्ट साउंड सुनाई देती हैं, लब और दूसरी डब। अपने पूरी देखें तो जो दो पिच्ड साउंड होती है, मतलब दबी हुई साउंड होती है, सुनाई देती है पर बहुत ज़्यादा डीप होती है, उनको बोलते हैं S3 और S4, जिसका दूसरा नाम है वेंट्रिकुलर गैलोप और एट्रिकुलर गैलोप। वो आज हम इस क्लास में देखेंगे। चलिए, सबसे पहले हम दो टर्म्स पढ़ लेते हैं। एक वर्ड आता है सिस्टोल और एक वर्ड आता है डायस्टोल। दोनों वर्ड में डिफरेंस है। सिस्टोल का मतलब होता है, ये मैंने इधर हार्ट बनाया है, हार्ट के अंदर जो लेफ्ट वाला वेंट्रिकल है इधर, और ये इधर राइट वाला वेंट्रिकल। नीचे वाले होते हैं जो लोब होते हैं उनको वेंट्रिकल्स कहते हैं, और जो ऊपर वाले लोब होते हैं उनको एट्रियम कहते हैं। जब वेंट्रिकल्स के अंदर कॉन्ट्रैक्शन होगा, यानी ये संकुचित होंगे, ये संकुचित होने से क्या होगा? होल बॉडी के अंदर लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड सप्लाई जाएगी, और इस राइट वाले वेंट्रिकल से कहाँ जाएगी? लंग्स के अंदर पल्मोनरी आर्टरी के द्वारा ब्लड सप्लाई जाएगी। अब इस वेंट्रिकुलर में कॉन्ट्रैक्शन के कारण जो ब्लड सप्लाई होती है, उस सप्लाई की वजह से क्या टर्म यूज करते हैं उसके लिए? सिस्टोल। सिस्टोल यानी कि वेंट्रिकुलर का कॉन्ट्रैक्शन होना। डायस्टोल इसका जस्ट उल्टा है। जब वेंट्रिकुलर रिलैक्स प्रोसेस में होंगे, ये रिलैक्स स्टेज में होंगे, यानी जब एट्रियम कॉन्ट्रैक्शन करेंगे उस टाइम वेंट्रिकल रिलैक्स रहेंगे, और वेंट्रिकल रिलैक्स रहेंगे उस टाइम एट्रियम कॉन्ट्रैक्शन करेंगे। यानी वेंट्रिकुलर जब रिलैक्स रहेगा उस टाइम कौन सी प्रोसेस होगी? डायस्टोल। और जब ये कॉन्ट्रैक्शन होगा वेंट्रिकल, उस प्रोसेस को क्या कहेंगे? सिस्टोल। कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द वेंट्रिकल इज कॉल्ड सिस्टोल एंड रिलैक्सेशन ऑफ द वेंट्रिकल्स इज कॉल्ड डायस्टोल। ये हमने दो टर्म्स पढ़ी, सिस्टोल एंड डायस्टोल। नेक्स्ट देखते हैं, हम इसको आगे कंटिन्यू करते हैं। अब हम हार्ट साउंड क्या होती हैं उसके बारे में देखते हैं। इसकी हम प्रोसेस किस प्रकार होती है वो भी देखेंगे। एक चीज और ध्यान रख लीजिए, यहाँ पर जो राइट साइड के अंदर एट्रियम और वेंट्रिकल के अंदर जो वाल्व होते हैं उस वाल्व को क्या कहते हैं? ट्राइकस्पिड वाल्व। और जो लेफ्ट साइड में वाल्व होते हैं उनको क्या कहते हैं? मिट्रल वाल्व, या इसका दूसरा नाम है बाइकस्पिड वाल्व। बाइकस्पिड, मिट्रल वाल्व या बाइकस्पिड वाल्व। अब ये चीज ध्यान रखना कि जब वेंट्रिकुलर में कॉन्ट्रैक्शन होता है उस वजह से सिस्टोल होता है, और रिलैक्स होता है तब डायस्टोल होता है। पर इसके साथ साथ जब हार्ट साउंड कब सुनाई देती? जब ये वाल्व क्लोज होंगे तभी हार्ट साउंड सुनाई देगी। कौन से वाल्व? मिट्रल वाल्व, ट्राइकस्पिड वाल्व, पल्मोनरी वाल्व और एओर्टिक वाल्व। चार प्रकार के वाल्व पढ़ेंगे हम। देखते हैं, पहला वाल्व हमारा हो गया ट्राइकस्पिड वाल्व। ट्राइकस्पिड वाल्व यानी कि इस राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच का जो वाल्व है, इस वाल्व को क्या कहते हैं? ट्राइकस्पिड वाल्व। देन सेकंड हो गया हमारा मिट्रल वाल्व। मिट्रल वाल्व यानी क्या? लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच का जो वाल्व है उस वाल्व को क्या कहते हैं? मिट्रल वाल्व। नेक्स्ट वन देखते हैं, पल्मोनरी वाल्व। पल्मोनरी वाल्व यानी क्या? इस जो राइट वाला वेंट्रिकल है इसकी वजह से ब्लड कहाँ जाएगा? प्योर होने के लिए लंग्स के पास जाएगा। लंग्स के पास जाएगा प्योर होने के लिए, तब इसका कंट्रोल करने के लिए जो वाल्व होता है, हार्ट कंट्रोल करेगा कि प्योर होने के लिए ब्लड को भेजना है कि नहीं भेजना है, उसके लिए जो वाल्व लगा होता है उस वाल्व को बोलते हैं पल्मोनरी वाल्व। और नेक्स्ट होता है एओर्टिक वाल्व। क्या होता है? एओर्टिक
वाल्व। एओर्टिक वाल्व यानी क्या, इस लेफ्ट वेंट्रिकल में कॉन्ट्रैक्शन की वजह से होल बॉडी के अंदर ब्लड सप्लाई होती है, और ब्लड सप्लाई किसके द्वारा होती है, आर्च ऑफ अओर्टा के द्वारा। जब आर्च ऑफ अओर्टा के अंदर कौन डिसाइड करेगा, जब लेफ्ट वेंट्रिकल डिसाइड करता है कि आर्च ऑफ अओर्टा में कितना ब्लड भेजना है और कितना नहीं, उसके लिए जो वाल्व डिपेंड करता है उस वाल्व को बोलते हैं एओर्टिक वाल्व। तो 4 प्रकार के वाल्व हो गए, ट्राइकस्पिड वाल्व, बाइकस्पिड वाल्व यानी मिट्रल वाल्व, और जो लंग्स के अंदर जाने वाला है उसको पल्मोनरी वाल्व, और जो होल बॉडी के अंदर ब्लड सप्लाई लेके जाएगा उसको बोलते हैं एओर्टिक वाल्व। 4 प्रकार के वाल्व देख लिए हमने, 2 प्रकार की प्रोसेस देख ली, एक सिस्टोलिक प्रोसेस और दूसरी डायस्टोलिक प्रोसेस। अब हम इसके आगे नेक्स्ट कंटिन्यू करते हैं कि किस प्रकार हार्ट साउंड सुनाई देती हैं। सबसे पहली हार्ट साउंड की वजह से हम इसको क्या लिख देते हैं, S1 लिख देते हैं। हार्ट साउंड, फर्स्ट हार्ट साउंड इज कॉल्ड लब, LUB। फर्स्ट हार्ट साउंड को क्या बोलते हैं, लब बोलते हैं। अब लब साउंड कब सुनाई देती, मैंने एक चीज बोली थी, जब ये वाल्व्स क्लोज होंगे। 4 प्रकार के वाल्व्स हैं, इन वाल्व्स पर डिपेंड करता है कि कौन सी हार्ट साउंड सुनाई देती है या कब सुनाई देती है। मिट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व ये दोनों क्लोज हो जाएंगे, यानी कि इधर से ये बंद हो गया, इधर से बंद हो गया, ऊपर वाले एट्रियम से ब्लड अब इधर नहीं आएगा, यहाँ से ये बंद हो गया है। अब बंद होने की वजह से क्या होगा, इसके अंदर आर्च ऑफ अओर्टा के अंदर ब्लड सप्लाई होगी और इधर लंग्स के अंदर ये ब्लड सप्लाई करेगा पल्मोनरी वाल्व के द्वारा। यहाँ ये हमारा हो गया पल्मोनरी वाल्व और इधर हो गया एओर्टिक वाल्व, इसके द्वारा ब्लड सप्लाई होगी, यानी यहाँ सिस्टोलिक प्रोसेस होगी। और जो सिस्टोलिक प्रोसेस होगी उस समय हमको जो साउंड सुनाई देगी उस साउंड को क्या बोलते हैं, लब, यानी फर्स्ट हार्ट साउंड इज कॉल्ड लब। कब सुनाई देगी, मिट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व के क्लोज होने की वजह से। व्हेन मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वाल्व क्लोज्ड, जब मिट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व क्लोज हो जाएंगे तब हमको जो साउंड सुनाई देगी उस साउंड को क्या कहेंगे, लब या फर्स्ट हार्ट साउंड। समझ में आ गया ना। देन सेकंड देखते हैं इसके बाद नेक्स्ट, जब ये क्लोज हुए तब क्या हुआ, पल्मोनरी वाल्व और एओर्टिक वाल्व ओपन थे, ध्यान रखना। ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व क्लोज थे, तब ये एओर्टिक वाल्व और पल्मोनरी वाल्व ओपन थे। अब क्या होगा, ये दोनों क्लोज हो जाएंगे, यहाँ से ये जाना बंद हो जाएगा और ये यहाँ से ओपन हो जाएंगे, यानी ब्लड यहाँ से आना शुरू हो जाएगा और यहाँ से ये क्लोज हो जाएगा। यानी एओर्टिक वाल्व और पल्मोनरी वाल्व के क्लोज होने की वजह से जो साउंड सुनाई देगी उस साउंड को क्या बोलेंगे, सेकंड हार्ट साउंड। जब ये क्लोज हो जाएंगे मतलब ये मिट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व है ये ओपन हो जाएंगे। फर्स्ट साउंड हमने पढ़ ली लब, देन सेकंड देखते हैं सेकंड हार्ट साउंड S2, दैट्स कॉल्ड डब। लब एंड सेकंड डब। डब किसको कहेंगे, व्हेन पल्मोनरी एंड एओर्टिक वाल्व क्लोज्ड। पल्मोनरी और एओर्टिक वाल्व जब बंद हो जाएंगे तो साउंड को क्या बोलेंगे, डब। जो सेकंड हमारी हार्ट साउंड होगी उसको क्या बोलेंगे, डब। अब थर्ड होती है S3 एंड S4, उन दोनों की अलग प्रोसेस है, इसको आप देखिए। तो S1 हमारी हो गई लब और S2 हमारी होगी डब। देन नेक्स्ट आते हैं हम S3 पर। फर्स्ट हार्ट साउंड होगी लब, सेकंड होगी डब। जनरली हमको 2 साउंड ही ध्यान रखनी है, पर हम पूरा पढ़ रहे हैं तो इसके बारे में हम देख लेते हैं किस प्रकार इसकी फिजियोलॉजी किस प्रकार ये काम करती है। अब एक चीज ध्यान रखना, जब ये क्लोज हुए थे
ये क्लोज हुए थे, यहाँ कॉन्ट्रैक्शन हुआ और सिस्टोलिक प्रोसेस हुई, यानी S1 के तो हमारा सिस्टोल हो गया। और जब ये वापस खुल गए और ये क्लोज हो गए, तब हमारा क्या हुआ, S2 के अंदर डायस्टोल प्रोसेस हुआ। अब हमारी S3 आएगी, थर्ड हार्ट साउंड, उसको क्या बोलते हैं, वेंट्रिक्यूलर गैलोप। वेंट्रिक्यूलर गैलोप, GALLOP। गैलोप का मतलब होता है फास्ट, फास्ट यानी तेजी से। वेंट्रिकुलर गैलोप यानी कि सेकंड हार्ट साउंड सुनाई देगी। सेकंड हार्ट साउंड सुनाई देने के जस्ट बाद जो सुनाई देगी, यानी अर्ली डब के अंदर, अर्ली डब के बाद यानी अर्ली डायस्टोल के अंदर जो हार्ट साउंड सुनाई देगी, उस हार्ट साउंड को बोलते हैं S3। और जो S4 होगी हमारी, S4, उसको बोलते हैं एट्रिक्यूलर गैलोप। एट्रिक्यूलर गैलोप यानी गैलोप का मतलब हो गया फास्ट, ये होती है लेट डब के अंदर। यानी प्रोसेस तो वापस S1, S2, S3, S4, देन वापस S1। अब क्या होगा, शुरुआत में S1 सुनाई दी, जो हमको लब सुनाई दी, देन S2 सुनाई दी, फिर S3 सुनाई देगी जस्ट S2 के बाद में। और जब S2 का जो लेट हो जाएगी, यानी कि वापस S1 आने वाली है, उससे जस्ट पहले जो सुनाई देगी, उस साउंड को क्या कहेंगे, S4 या एट्रिक्यूलर गैलोप। अब वेंट्रिकुलर गैलोप का मतलब ये है कि इन दोनों वेंट्रिकल्स के अंदर अचानक ब्लड आएगा, यानी कि शुरुआत के अंदर वापस आ रहे हैं हम S1 पर जा रहे हैं। S1 में क्या हुआ, ये दोनों क्लोज हो गए और यहाँ कॉन्ट्रैक्शन हुआ। कॉन्ट्रैक्शन होने की वजह से यहाँ तेजी से जो ब्लड है वो सप्लाई हो गया। देन सेकंड हार्ट साउंड सुनाई दी, मतलब ये ओपन हो गए और ये दोनों वाल्व है ये क्लोज हो गए, तो क्या होगा, ब्लड वेंट्रिकल्स में आएगा, क्योंकि ये वापस ओपन हो गए S2 में। S2 में क्लोज कौन हुआ था, एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व। अब S2 के अंदर ये दोनों ओपन हो गए, तो इस वेंट्रिकल में ब्लड आएगा। अब वेंट्रिकल में ब्लड आएगा, उसको तो S2 बोलेंगे, यानी डायस्टोल के टाइम या ये वापस वेंट्रिकल रिलैक्स हो रहा है, आराम से ब्लड आ रहा है। अब आराम से ब्लड आ रहा है, उस समय जब शुरुआत के अंदर अचानक से ब्लड गिरेगा, किसके अंदर, वेंट्रिकल्स के अंदर, उसके अंदर वेंट्रिकुलर गैलोप होगा। उस प्रोसेस के अंदर जो साउंड सुनाई देगी, उस साउंड को S3 बोलेंगे। और जब वापस ये क्लोज होने वाले हैं, यानी वापस S1 होने वाली है, उससे पहले जब एट्रियम के अंदर ये क्लोज होने वाले हैं, यानी कि इस एट्रियम के अंदर अचानक जो ब्लड आएगा, ये क्लोज होते ही क्या होगा, इसके अंदर अचानक ब्लड आएगा, तो एट्रिकुलर गैलोप यानी एट्रियम के अंदर जो अचानक ब्लड आएगा, यानी फास्टली तेजी से ब्लड आएगा, उस साउंड को क्या बोलेंगे, S4 बोलेंगे। यानी फर्स्ट साउंड सिस्टोलिक, सेकेंड साउंड डायस्टोलिक, थर्ड साउंड होगी अर्ली डायस्टोलिक, और S4 होगी लेट डायस्टोलिक। ये हमारी 4 प्रकार की साउंड थी, जिसको बोलते हैं लब, डब, S3 और S4। तो आज की क्लास में हमने देखा जो हमारी हार्ट साउंड होती है, हार्ट के अंदर साउंड किस प्रकार सुनाई देती है, किसके अंदर, स्टेथोस्कोप के अंदर। उन हार्ट साउंड की क्या प्रोसेस होती है, क्या फिजियोलॉजी होती है, और किस प्रकार ये जो वाल्व है उसके ऊपर डिपेंड करता है। वापस हम रिवाइज करते हैं एक बार, चलिए। सबसे पहले हमने पढ़ा सिस्टोल क्या होता है, उसके बाद हमने देखा डायस्टोल क्या होता है, नेक्स्ट हमने देखा 4 प्रकार के वाल्व्स होते हैं, ट्राइकस्पिड वाल्व, देन मिट्रल वाल्व, देन थर्ड हो गया हमारा पल्मोनरी वाल्व, और फोर्थ हो गया हमारा एओर्टिक वाल्व। ये वाल्व किस प्रकार डिपेंड करते हैं, एक और वापस रिमेंबर करते हैं कि जो S1 है, जिसको हम लब बोलते हैं, LUB, उस लब साउंड के समय मिट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व, ये वाल्व क्लोज होंगे, और जब डब आएगी तब ये एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व हैं, ये क्लोज होंगे। और जब थर्ड साउंड आएगी, यानी एकदम पिच्ड होगी, फोर्थ भी पिच्ड होगी, वो सुनाई नहीं देगी, बहुत कम सुनाई देगी, डीपली सुनाई देगी। वो साउंड कब होगी, जब ये दोनों क्लोज हो जाएंगे, सेकंड S2 सुनाई दिए, उसके जस्ट बाद जो सुनाई देगी वो S3 होगी, और जब S1 होने वाली है, अब वापस ये क्लोज होने वाले हैं, उससे पहले जस्ट जो सुनाई देगी, उस साउंड को बोलते हैं S4। तो हमने 4 प्रकार की ये हार्ट साउंड समझ ली। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, कुछ समझ में आया है, तो ठोको लाइक।
थैंक यू।